अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, इस दुनिया में हर एक चीज़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की इबादत करती है, चाहे वो इंसान हो या चाहे और कोई दीगर चीज़ हो, लेकिन वो हर एक चीज़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के ताबे में है। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको एक ऐसा वीडियो बताने वाले हैं जिसमें एक पैरट, जिसको हम तोता कहते हैं, वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का जिक्र करते हुए आपको इस वीडियो में दिखाई देगा। मेरे अजीज़ दोस्तों, यकीन नहीं हो रहा ना इस बात पर, तो इस वीडियो को आखिर तक देखिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। मेरे अजीज़ दोस्तों, हम आपको बता दें कि हमारा चैनल 1 मिलियन सब्सक्राइबर पूरे होने में कुछ और सब्सक्राइबर की ज़रूरत है। तो आप सभी से अदबन गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन के बटन पर क्लिक कर कर ऑल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दे। मेरे अजीज़ दोस्तों, अब हम जो वीडियो प्ले कर रहे हैं उस वीडियो को ध्यान से देखना कि अल्लाह की मखलूक अल्लाह की कैसी इबादत कर रही है। ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। सुभानअल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुभानअल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर। सुभानअल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुभानअल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुभानअल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। मेरे अजीज़ दोस्तों, हमने देखा कि एक तोता अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का जिक्र कर रहा था, कभी सुभान अल्लाह बोल रहा था तो कभी अल्लाहु अकबर बोल रहा था। मेरे अजीज़ दोस्तों, आज अगर हम जानवर को भी सिखा दे तो वो भी अल्लाह का जिक्र करने वाला बन रहा है। लेकिन आज हर रोज़ अजान हो रही है, अजान में बोला जा रहा है कि कामयाबी अल्लाह की तरफ है, कामयाबी नमाज पढ़ने में है, कामयाबी अल्लाह और अल्लाह के रसूल की मानने में है, लेकिन कोई इस बात को मानने तैयार नहीं। हर एक मस्जिद से अजान आती है, वो भी 5 वक्त तक आती है, और 5 वक्त अल्लाह के घर से बोला जाता है कि कामयाबी अल्लाह के घर के तरफ है। तो मेरे अजीज़ दोस्तों, इस बात को हम भी समझ लें कि कामयाबी सिर्फ़ अल्लाह और अल्लाह के रसूल हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा करने में ही है, और जो अल्लाह के नबी ने बातें बताई है वही हमको हमारे ज़िंदगी में करना है।